एक ऐसा होटल रूम जो कि 22 साल से बंद है और उसमें से अजीब किस्म की आवाजें भी आती रहती हैं। जापान के क्वेटो सिटी में एक ऐसा होटल रूम भी है जो कि 22 साल से बंद है और स्टाफ का कहना है कि उसमें से आज भी अजीब किस्म की आवाजें सुनाई देती हैं। कहते हैं कि होटल के उस रूम में 22 साल पहले एक गेस्ट स्टे कर रहा था जो कि अचानक डिसअपियर हो गया। रूम में कोई भी साइन ऑफ स्ट्रगल नहीं था, लेकिन वो अचानक डिसअपियर हो गया और कभी भी वापस नहीं आया। जिसके बाद होटल में हर जगह खौफ फैल गया और होटल की मैनेजमेंट ने यह फैसला किया कि उस रूम को हमेशा के लिए लॉक कर देना चाहिए और किसी को भी उस रूम में एंट्री की इजाजत नहीं होनी चाहिए। लेकिन स्टाफ के मुताबिक होटल के उस रूम में से सरगोशियों की आवाजें आती रहती हैं और कभी कभी किसी शख्स के चलने की आवाज भी आती है। मगर यहाँ पर सबसे हैरानी की बात यह है कि उस होटल के सर्विलेंस कैमरास भी आज तक कुछ रिकॉर्ड नहीं कर पाए और हर साल इस रूम की इंस्पेक्शन भी की जाती है, लेकिन आज भी कोई ठोस एविडेंस नहीं मिल पाया। और लोगों का यह भी कहना है कि शायद ये उसी आदमी की रूह है जो कि इस रूम में फंसी हुई है।